तो दोस्तों अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्ते। आज हमें मिली है 2011 मॉडल क्लासिक इंजन पॉलिश के लिए। तो हमें पूरी गाड़ी तरीके से खोलनी है और खोल के फिर बफिंग करनी है, उसके बाद फिट कर देनी है, धुलाई भी करनी है बढ़िया तरीके से, जो हमारी बात हुई है भाई से। तो गाड़ी एक ही हाथ पे चली हुई है और मडगार्ड जो है सड़ चुका है बिल्कुल ही। और हम फरीदाबाद में आए हैं सेक्टर 37 में। और ये किसी बेवकूफ़ आदमी ने टाइट करा है और तोड़ दिया है इसको, गलत करा है। तो दोस्तों गाड़ी पूरी खुल चुकी है और अब हम काम स्टार्ट करने जा रहे हैं। तो आपको एक बार हालत दिखा दें कि बफिंग के लिए क्या क्या सामान खुलता है। एक ये खुलेगा, उसके बाद में इधर साइलेंसर पूरा बैंड पाइप पूरा निकलता है, इधर फुटरेस हो गया। ठीक है दोस्तों, तो ये सारी चीज़ें दिखाना चाह रहा हूँ इसी वजह से, क्यों बार बार बताता हूँ कि बफिंग के लिए जो जो सामान खुलता है। मडगार्ड हमने खोल दिया है, ठीक है जी, सारा सामान खोल दिया। रेस की तार खोलना बहुत ज़रूरी है क्योंकि मशीन में लपटने का पूरा डर रहता है। तो दोस्तों अभी हमने इस पर केमिकल डाल दिया है और आधा घंटा हो चुका है, ठीक है जी। तब हम काम स्टार्ट करेंगे। अब आधा घंटा हो चुका है हमारा, इस पर केमिकल हमने डाल दिया है। अब इस पर सिर्फ जो है चमक खुली शॉकर पे भी और इस पर भी। तो दोस्तों अब ये गाड़ी बफिंग हो चुकी है, अब सिर्फ रहेगी ये धुलाई, ठीक है। तो ये देख लो, आप हर एंगल से देख लो, बफिंग में कोई कमी नहीं मिलेगी आपको। ये रहे अपने शॉकर। और दोस्तों गर्मी बहुत है,